तो हेलो दोस्तों, मेरे सामने देख रहे हैं सोलविन कोल्ड DS सिरप। ये 60 ml का दवा है। इसका उपयोग हम लोग खांसी और जुकाम की दवा, नमक दवा के वर्ग से संबंधित हैं, जिसका उपयोग मुख्य रूप से सामान्य सर्दी और एलर्जी के लक्षणों जैसे छिकना, बहती भरी हुई नाक, बुखार, सिर दर्द में कनेक्शन या आँखों में पानी आने के इलाज के लिए किया जाता है। इसका उपयोग हम लोग 4 साल से कम उम्र के बच्चे के उपयोग नहीं कर सकते हैं।